हेलो फ्रेंड, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं टर्ब्यूटालिन, ब्रोमैक्सिन, गुआफेंसिन और मेंथॉल के बारे में। तो इस सिरप का जो यूज होता है मेनली कफ को ट्रीट करने के लिए किया जाता है, लेकिन इसमें जो एजेंट पाए जाते हैं सभी का इंपॉर्टेंट रोल होता है। सबसे पहले बात करते हैं टर्ब्यूटालिन की। तो टर्ब्यूटालिन एक तरीके की ब्रोंकोडायलेटर होती है, मतलब कि ये क्या करती है, हमारी एयरवे को डायलेट करती है, जिसके वजह से हमारी सांस आसानी से बाहर आ सके और अंदर जा सके। अगर ब्रोमैक्सिन की बात करते हैं, ब्रोमैक्सिन एक तरीके का म्यूकोलाइटिक एजेंट होता है, मतलब ये क्या करता है कि हमारे एयरवे में जो म्यूकस होता है उसको तोड़ने का काम करता है। अगर मैं बात करूं गुआफेंसिन की, गुआफेंसिन एक तरीके का एक्सपेक्टोरेंट होता है। ये क्या करता है, जो म्यूकस टूटा रहता है ब्रोमैक्सिन की वजह से उसको बाहर निकालने का काम करता है। और मेंथॉल के यूजेस के बारे में बात करें तो एयरवे को, मतलब कि जो थ्रॉट होता है उसको कूल करने के लिए दिया जाता है। तो आई होप आपको सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। ध्यान दें, बिना डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन से कोई भी मेडिसिन ना लें।